नमस्कार फ्रेंड्स। खाली खांसी के लिए तो आपको बहुत सारी मेडिसिन्स देखने को मिलेंगी, आपके क्योर के लिए भी मिलेंगी, होम्योपैथ्स भी एडवाइस करेंगे। लेकिन आज एक ऐसे रेयर से केस की मेडिसिन जो मैं आपको बताऊंगी वो है खांसी के साथ साथ अगर आपको हिचकियां भी आ रही हैं तो आपको क्या करना है, ट्रिलियम 200 की 2 बूंदें आप दिन में 3 बार 3 दिन तक लें तो आपकी ये प्रॉब्लम है इससे आपको छुटकारा मिलेगा और आप भी इससे मुक्त होंगे। थैंक यू। चैनल अच्छा लगता है लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।